बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो आपको 2 नुस्खे बता रही हूँ, दोनों ही फ़्लू और हर किस्म की नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए बहुत अच्छे हैं। चाहे वो ड्राई कफ़ हो या बाज़ का बहुत ज़्यादा रेशा हो जाता है, उसके लिए भी बहुत फ़ायदा देती है। इसमें 2-3 चीज़ें ही डलती हैं। ये खसखस है, 1 चम्मच हम खसखस का लेंगे, 1 टेबल स्पून। फ़्लू के अलावा भी खसखस के बहुत से फ़ायदे हैं। अगर आपके बालों में डैंड्रफ हो जाती है तो इसको ग्राइंड करके इसमें योगर्ट मिक्स करके बालों में इसका लेप करें तो बहुत फ़ायदा देती है, डैंड्रफ को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। अगर किसी को नींद का प्रॉब्लम है तो इसको उबाल कर पानी में रात को सोते वक्त वो पिएँ या दूध में उबाल कर पिएँ तो नींद बहुत अच्छी आती है। अगर स्किन पे ख़ारिश है या ड्राइनेस है तो उसमें भी इसको ग्राइंड करके थोड़ा सा दूध मिक्स करके इसको आप उस जगह पे लगाएं तो आप देखिए आपकी बिल्कुल ड्राइनेस ख़त्म हो जाएगी और ख़ारिश भी नहीं होगी। बहुत फ़ायदेमंद ये चीज़ है। साथ ही इसमें हम डालेंगे बादाम, क्योंकि मैं 1 चम्मच खसखस का ले रही हूँ तो उसमें सिर्फ 3-4 बादाम डालेंगे। इन दोनों चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे इकट्ठा ही। फिर हम पैन में इसको पकाएंगे पानी मिक्स करके। ये पैन में मैंने 1 कप पानी लिया है और उसमें ये दोनों चीज़ें ग्राइंड करके डाल दी हैं। अब हम इसको इतना पकाएंगे कि पक के ये बिल्कुल पानी इसका ख़त्म हो जाए और थोड़ा सा हल्का सा अंदर रह जाए। ये बिल्कुल गाढ़ा सा हो जाएगा पक पक के। ये देखिए नाज़रीन, अब पक के इतना गाढ़ा सा हो गया है। अब हम इस स्टेज पे इसमें दूध ऐड करेंगे। 1 कप मैं दूध डालूँगी इसमें और दूध को फिर बहुत ज़्यादा पकाना नहीं, 3-4 जोश देने हैं। और इसमें आप चीनी ऐड कर सकते हैं। मैं ब्राउन शुगर 1 चम्मच डालूँगी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक अगर आपको हनी का फ्लेवर पसंद है तो बाद में आप हनी डाल सकते हैं। इसको थोड़ा सा हल्का सा जब गर्म हो या तेज़ गर्म पीना चाहें तो तेज़ गर्म भी पी सकती हैं, छान के पी लें या वैसे ही पी लें। बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। बेशक रात को बना के 2 कप रख लें, 1 कप रात को पी लें और 1 कप सुबह पी लें। आप देखिएगा आपका बहुत जल्द दिनों में पहले दिन ही आपको फ़र्क महसूस हो जाएगा। जो दूसरा नुस्खा है वो है सूजी का जो सूप है। ये भी बहुत फ़ायदेमंद देता है। जैसे गले में ख़ारिश हो, फ़्लू हो, उसको बहुत उसमें फ़ायदेमंद है। एक पैन में 1 टेबलस्पून मैंने सूजी ली है और उसकी हल्की सी हम भुनाई करेंगे। जब हल्का सा कलर उसका थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो फिर हम उसमें देसी घी डालेंगे। इसमें ऑयल नहीं डालना, आपने देसी घी डालना है 1 चम्मच और इसको फिर हम भुनाई करेंगे इसकी कि इसका कलर चेंज हो जाए, लाइट ब्राउन सा हमारे पास हो जाए। ये देखें नाज़रीन, अब इस तरह का कलर हो गया है। इस स्टेज पे अब मैंने इसमें 1 बड़ा कप पानी का डाला है और इसमें हम गुड़ डालेंगे। इसमें चीनी नहीं डालनी आपने, इसमें गुड़ डालना है। गुड़ इसमें फ़ायदा देता है, आपके गले में जो ख़ारिश होती है और खांसी होती है उसको ठीक करता है। अब इसमें गुड़ डाल दिया मैंने, तो इसको इतना पकाएंगे कि हल्का सा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। ये देखिए नाज़रीन, पक के अब इस तरह का हो गया। अब इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं हमने करना। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको फिर आप थोड़ा सा हल्का सा ठंडा जब हो जाए तो फिर आप यूज़ करें। वैसे चम्मच के साथ पी लें या वैसे पी लें, बहुत फ़ायदा देता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे ख़ुद के आज़माए हुए दोनों नुस्खे हैं। मैं हमेशा जब भी मेरे बच्चों को या मुझे फ़्लू हो तो मैं हमेशा ये यूज़ करती हूँ। और पसंद आए हमारे ये नुस्खे तो ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। अपने फैमिली फ्रेंड्स को बताइएगा, क्योंकि आजकल सर्दियां हैं और बहुत ज़्यादा घर घर में होता है फ़्लू। हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।